हेलो दोस्तों, प्रणाम। नई सुबह की एक अच्छी सी वीडियो लेकर के हाजिर हूँ। आशा करती हूँ आप लोग स्वस्थ होंगे, मैं भी स्वस्थ हूँ। दोस्तों देखिए, मैं आधा किलो ये बैगन है, मैं इसकी सब्ज़ी बनाने जा रही हूँ। आप लोग देखिए मैं कैसे इस सब्ज़ी को बना रही हूँ। आशा करती हूँ आप लोग स्वस्थ होंगे, मैं भी स्वस्थ हूँ। मेरे वीडियो को आप लोग शुरू से लास्ट तक देखिए। आप लोग नए लोग हों तो मेरे वीडियो को सब्सक्राइब कर दीजिए और लाइक कमेंट कर दीजिए, और जो लोग सब्सक्राइब कर दिए हैं वो लोग मेरे वीडियो को शेयर करिए और मेरे वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिए। दोस्तों प्लीज़ आप लोग मेरे वीडियो को देखिए। दोस्तों आप ही लोग जो हैं मुझे आगे बढ़ा सकते हैं। देखिए तो मैं एक आलू और एक टमाटर और आधा किलो बैगन में मैं इसको ऐड करूँगी और बनाऊँगी। देखिएगा कितना टेस्टी, कितना यम्मी ये सब्ज़ी होगा। अगर आप लोगों को पसंद आएगा ये सब्ज़ी तो आप लोग ज़रूर मुझे कमेंट करिएगा। मैं इससे भी अच्छी अच्छी रेसिपी मैं बनाऊँगी बैगन की, और आप लोगों से मतलब लोगों के लिए मैं हाजिर रहूँगी। देखिए दोस्तों, ये है बैगन और ये आलू और टमाटर। मैं इसमें देखिए 1 चम्मच तेल डाली हूँ। मैं ज़्यादा तेल नहीं डाली हूँ मैं, क्योंकि मुझे बनाते बनाते उतना आइडिया आ गया है कि मैं कितना तेल कितना मसाले मैं डालूँगी, मुझे आइडिया हो गया है। तो मैं इसमें 1 चम्मच तेल को डाली हूँ, और इसमें मैं मेथी को ऐड की हूँ तड़के के लिए, और मिर्चा है जल गया है। तो देखिए इसमें मैं सब्ज़ी ऐड कर दी हूँ, 1 टमाटर 1 आलू और आधा किलो बैगन, यानी कि 4 बैगन था, छोटा छोटा मीडियम साइज का। तो देखिए दोस्तों मैं इसको अब पका रही हूँ। देखिएगा ये बन जाएगा तो कितना अच्छा कितना स्वादिष्ट होगा। देखिए गरम मसाले हैं आधे चम्मच, और 1 चम्मच हल्दी था, और स्वादानुसार नमक था, मैं इसमें ऐड कर दी हूँ। बिना लहसुन प्याज का सब्ज़ी देखिएगा कितना मस्त होगा एकदम। आप लोग एक बार बनाएंगे तो कहेंगे मैं बार बार बनाऊँगी। ये चावल के साथ और रोटी के साथ, पूरी के साथ, पराठे के साथ आप खा सकते हैं। बहुत ही मतलब लाजवाब सब्ज़ी होता है। देखिए ये सब्ज़ी को अब मैं ढक दूँगी। अब ये देखिए अध पका सब्ज़ी हो गया है। मैं इसको थोड़ा मतलब 2 से 3 मिनट हुआ तो मैं इसको फिर मतलब चला करके फिर ढक दूँगी। इसमें पानी तो आप एकदम बूंद से मत डालिएगा, क्योंकि ये जो बैगन में पानी मतलब होता है उसी पानी से ये हो जाएगा। भाप से मतलब ये पकेगा तभी तो स्वादिष्ट होगा। पानी डाल देंगे तो अच्छा नहीं होगा। आप इतना याद रखिएगा, इसमें पानी ऐड मत करिएगा। मैं इसमें पानी बूंद से भी नहीं डाली हूँ। देखिए जो भाप होता है, ये जो बैगन में जो पानी होता है उसी पानी से ये सब्ज़ी और टमाटर के पानी से हो गया है। देखिए कितना परफेक्ट सब्ज़ी है। आप लोग एक बार ज़रूर घर में अपने बना करके ट्राई करिएगा। बहुत लाजवाब एकदम बहुत स्वादिष्ट सब्ज़ी है। आप लोग एक बार ज़रूर बना करके खाइएगा दोस्तों, और मेरे वीडियो को लाइक सब्सक्राइब शेयर कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा दोस्तों। मैं अब यहीं अपने वीडियो का एंड करती हूँ दोस्तों। आप लोग मुझे सपोर्ट करिए, मेरे वीडियो को खूब ढेर सारा प्यार दीजिए दोस्तों। श्री राधे राधे, जय श्री कृष्णा।